दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। स्वागत करता हूं अपने इस YouTube चैनल पर। तो आज एक टीवी आया है मेरे पास जो कि सोनी कंपनी का है। इसमें फ़ॉल्ट क्या है, पिक्चर तो अब बन रही है बट आवाज़ नहीं आ रहा, ऑडियो नहीं बन रहा है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या है प्रॉब्लम। देखिए दोस्तों, ऑन तो हो गया, सेट ऑन है, बट इसमें साउंड नहीं आ रहा है। ऑडियो वीडियो देके देखते हैं। ये वही हमारे सेट बॉक्स के बाद ये लगा दिया और अब देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें पिक्चर बन रही है बट इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ साउंड हमने फुल कर रखा है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा। टीवी से साउंड फुल है और सेटअप बॉक्स से देखिए दोस्तों, इससे ही फुल कर रखा है सेटअप बॉक्स से, बट कोई आवाज़ नहीं आ रहा। तो चलिए फटाक से इसको खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है अंदर में। पावर को कर देंगे यहाँ से बंद। ये वीडियो का लीड निकाल लिया, ये पावर का है, इसको भी निकाल लेंगे और फटाफट से इसको खोलना शुरू करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने सारे स्क्रू खोल लिया है और तो ये दोनों के दोनों स्पीकर खराब है, ये भी खराब है और ये भी खराब है। फटाफट से इसको ओपन करते हैं। मेरे पास एक और दूसरा स्पीकर पड़ा हुआ है, क्या है इसमें। तो ये स्पीकर सही है, ओके है। तो इसके जगह पे इसको चला के देखते हैं कि इसका साउंड आईसी सही है या नहीं। तो साउंड आईसी भी ख़राब है। अब चेक कर लेंगे इसको एक बार। ये रहा इसका पावर सप्लाई और ये रहा हमारा ऑडियो का चैनल, ये वीडियो का और ये तो इसका सप्लाई यहाँ से ऑन करेंगे और देखिए ऑन हो चुका है। और हम देखते हैं इसको लगा के। या जांचों के पहले रुकिए, सीधे दम तक ये स्पीकर चलने लगा हो तो सभी को बताइए ताकि वो भी आपकी तरह स्वस्थ और प्रसन्न हो सके। 15-20 मिनट कहीं खड़े हो जाऊं तो घुटने जाम हो जाते थे। यानी इसका साउंड आईसी भी एकदम ओके है, सही है। प्रॉब्लम इसका स्पीकर में ही है, ये और ये दोनों स्पीकर के दोनों ख़राब निकल रहे हैं। तो इसकी जगह पर हम नया स्पीकर डालेंगे। तो आप लोग वीडियो में तो ये दोनों के दोनों स्पीकर ख़राब है, ये भी ख़राब है और ये भी ख़राब है। तो हम मेरे पास एक और दूसरा स्पीकर पड़ा हुआ है, ये स्पीकर सही है, ओके है। तो इसके जगह पे इसको चला के देखते हैं कि इसका साउंड आईसी सही है या नहीं। तो साउंड आईसी भी ख़राब है। अब चेक कर लेंगे इसको एक बार। ये रहा इसका पावर सप्लाई और ये रहा हमारा ऑडियो का चैनल, ये वीडियो का और ये तो इसका सप्लाई यहाँ से ऑन करेंगे और देखिए ऑन हो चुका है।
या जांचों के पहले ये देखिए। रुकिए, सीधे दम ये स्पीकर चलने का लगा। हो तो सभी को बताइए, ताकि वो भी आपकी तरह स्वस्थ और प्रसन्न हो सके। 15-20 मिनट कहीं खड़े हो जाऊं तो घुटने जाम हो जाते थे। यानी इसका साउंड आईसी भी एकदम ओके है, सही है। प्रॉब्लम इसका स्पीकर में ही है, ये और ये दोनों स्पीकर के दोनों ख़राब निकल गए। तो इसकी जगह पर हम नया स्पीकर डालेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। इसको हम ऑफ कर देंगे और ये वीडियो केबल भी निकाल दिए, पावर केबल भी निकाल दिए और इसका स्पीकर को फटाक से खोल लेंगे। कुछ ऊपर पुश करेंगे, निकल जाएगा आसानी से। देखिए दोस्तों, इसके अंदर कितना गंदा है। इसको भी वैसे ही इसको निकाल लेंगे, इसको ऊपर की ओर पुश करेंगे तो सब। ये देखिए दोस्तों, स्पीकर हमारा निकल चुका है। स्पीकर और ये देखिए, ये दो स्पीकर है हमारे। स्पीकर है 8 ohms 12 watts। तो देखिए दोस्तों, ये न्यू स्पीकर है जो इसमें इंस्टॉल करना है। इसमें पहले से लगा हुआ था ये वाला, ये दो। जो कि पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, जल गया है। इसके जगह पर हम ये डालेंगे। इसको यहाँ पर ऐसे इंस्टॉल कर देंगे। सिर्फ ये होल के सामने रख के पुश कर देना है, ऐसे हल्के हाथों से पुश कर देंगे, लग जाएगा। इसमें एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे एक पतला पिन है और एक ये मोटा वाला है। तो ये मोटा वाला को लगा देंगे मोटा में। ये लग गया छोटा, और इसको भी लगा देंगे इसमें। देखिए दोस्तों, ये भी लग चुका है। इसको भी लगा देंगे वैसे ही, सेम प्रोसेस है। और इसमें भी मोटा वाला पिन है, इसको नीचे वाला लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, हो गया कंप्लीट। ये लग चुका है। अब बारी है टेस्टिंग की। चलिए इसमें लाइन देते हैं और देखते हैं। ये हो गया हमारे सेटअप बॉक्स का वायर और ये है टीवी का वायर। ये हो गया इसका सप्लाई का वायर और ये हो गया ऑडियो वीडियो केबल। इसको यहाँ पे देंगे वीडियो में, सॉरी दोस्तों, ये देंगे वीडियो में और इसको देंगे रेड। स्वाद भी एक जैसा है। देखिए दोस्तों, साउंड आ गया। मैंने एक में ड्रिंक स्टॉप मिलाई थी। आप सुन सकते हो। वास्तव में दुनिया की किसी भी दूसरी पैथी में ऐसा अदृश्य शक्तिशाली फॉर्मूला नहीं है। ये महान रहस्य एकमात्र हमारे आयुर्वेद में ही मिलता है। इसलिए बहनों, अपने प्रियजन की रक्षा के लिए ये कदम उठाना आपका कर्तव्य है। छुपा कर ही सही, उन्हें ड्रिंक स्टॉप दीजिए। अभी ओके हो चुका है, अब इसको फटाफट से मेरे पापा भयंकर दारू पीते थे। कस देंगे। तेरे वो देख, तेरे पापा पड़े हैं कचरे में। एक दिन मैं चाय की दुकान पे बैठा था, अपने दोस्तों से बातें कर रहा था। ठीक है दोस्तों, तो इसको बंद करके दिखाते हैं आपको। साइड में और ये लग चुका है अच्छा से। एक बार देख लेंगे इसको।
ये तरीके से ये रहा इसका क्या नट। ये देखिए दोस्तों, हमने कवर लगा दिया है और ये सारे पेच हैं, इस सारे पेच को अच्छे तरीके से कस लेंगे। देखिए सारे पेच हमने कस दिया है और एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे और दिखा रहा हूँ, और इसके अंदर स्टैंड के अंदर में रहता है यहाँ पे, और एक यहाँ और एक ये पेच है, ये है और एक यहाँ और लास्ट ये। इतना खोलने के बाद ये खुल जाता है। चलिए स्टैंड को कर दे रहे हैं अच्छा इसकी मदद से। तो दोस्तों ये हो चुका है कंप्लीट। चलिए दिखाते हैं आप सभी को। और ये हमने लगा दिया लास्ट पावर केबल, जो कि 19.5 वोल्ट का आता है अडेप्टर इसका। ये रहा और सिद्ध कराकर ये दोस्तों ऑन हो चुका है टीवी। आशीर्वाद बेटा भगवती कामाख्या आपकी मनोकामना पूर्ण करे। अगर आपकी जिंदगी में किसी तरह की है समस्या तो आचार्य राघवेंद्र जी से ज्योतिषीय समाधान याद करता था। आप एक साथ 10 ताले कितनी अजीब बात है, एक छोटी सी कंपनी कितने ताले खरीदती है। अब आप लोग इस बात का भी ख्याल रखने लगे हैं क्या? हाँ, उससे हमें ये पता चल जाएगा कि खूनी कौन है। खूनी? किसका खून हुआ है? आप वो छोड़िए। ठीक है दोस्तों, तो सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे इस चैनल को। ठीक है बाबा, टेक केयर।